आपको डर लग रहा है? खतरनामा है। ऊपर जाएंगे ना, वो सिर्फ हमारे डिस्क पे। ऊपर नहीं भाई, फ्लाइंग करने जाओगे। बहुत मजा आया। सबसे खास क्या लगा भाई? सबसे खास लगा माधेश्वर को ऐसी आंखों से ऊपर से देखने में, मतलब वो टच करके लेके आया मैं। ऐसा। वो देखो, वो रहा हमारा हॉट एयर बलून। ये सही लग रहा है यार। कर रहा है। स्ट्रेट चढ़ गया। किधर? तभी इतने जल्दी पहुंचे हो, थक भी गए। और हमारा दोस्त गितेश कहीं घूम गया है, उसको चिल्ला रहे हैं यहाँ से, तो पीछे से आवाज आ रहा है। जी हाँ, रिफ्लेक्ट कर रहे हैं यार। गितेश! और ये एक जादुई चट्टान। गितेश! हाँ, इधर। इधर इधर।